মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজি আপনাকে প্রশ্ন করতে চায় না আমি প্রশ্ন করতে চাইনি আপনি একটা সময় তৎকালীন প্রধানমন্ত্রী শ্রী মনমোহন সিংজিকে এই প্রশ্নগুলো করেছিলেন আজ আপনাকে জনগণ সেই প্রশ্নগুলো করছে উত্তর দিন আপনি আপনার কি মনে আছে আপনি কি প্রশ্ন করেছিলেন তৎকালীন প্রধানমন্ত্রী শ্রী মনমোহনজিকে যদি মনে না থাকে শুনুন একবার आप पे सामर्थ्य है तो मुझे जवाब दीजिए ये जो आतंकवादी हैं ये नक्सलवादी हैं उनके पास शस्त्र और बारूद कहां से आता है वो तो विदेश की धरती से आता है और सीमाएं संपूर्ण रूप से आपके कब्जे में है सीमा सुरक्षा बल आपके कब्जे में है जो आपके कब्जे में है उसको तो संभालो और जो विदेश से बारूद आता है शस्त्र आते हैं आतंकवादियों के पास पहुंच जाते उसको तो रोको जवाब नहीं है। मैंने उनको दूसरा सवाल पूछा हमने कहा आतंकवादियों के पास धन आता है हवाले से आता है पूरा मनी ट्रांजेक्शन का कारोबार भारत सरकार के कब्जे में है आरबीआई के अंदर में है बैंकों के माध्यम से होता है क्या प्रधानमंत्री आप इतनी निगरानी नहीं रख सकते कि ये जो धन विदेश से आकर के आतंकवादियों के पास जाता है आपके हाथ में है राज्य उसमें कहीं बीच में नहीं आते आप उसको क्यों नहीं रोकते हैं क्यों नहीं पकड़ पाते हो आप उसके लिए क्या करना चाहते हो मैंने तीसरा सवाल उनको पूछा कि विदेशों से घुसपैठ भी आते हैं घुसपैठ से आतंकवादियों के रूप में आते हैं आतंकवादी घटनाएं करते हैं भाग जाते हैं प्रधानमंत्री तो जी आप मुझे बताइए सीमाएं आपके हाथ में है कोस्टल सिक्योरिटी आपके हाथ में है बीएसएफ सेना सब आपके हाथ में है नेवी आपके हाथ में है ये विदेश से घुसपैठ के कैसे घुट जाते हैं आतंकवादी विदेशों से यहां कैसे घुट जाते हैं आप जवाब दीजिए व्यवस्था आपके पास है उनके पास जवाब नहीं था मैंने क्यों तो दो सवाल पूछा मैंने उनसे पूछा प्रधानमंत्री जी बताइए सारा कम्युनिकेशन भारत सरकार के अंडर में है कोई भी अगर टेलीफोन पे बात करता है ईमेल भेजता है कोई भी कम्युनिकेशन करता है भारत सरकार उसको इंटरप्ट कर सकती है इंटरेक्ट करके कर कर जानकारी कर आप पा सकती है कि आतंकवादी गतिविधि के अंदर कौन सा कम्युनिकेशन चल रहा है और आप उसे रोक सकते हो मैं पूछना चाहता हूं प्रधानमंत्री जी को इस विषय में आपने क्या किया है उनके पास जवाब जनगण अपना के ठीक यही प्रश्न गुलटना घटे गए তার জন্য নেই আপনার ভিতরে শোক প্রকাশ আপনি এখন নির্বাচনে ব্যস্ত বিহারের নির্বাচনে ব্যস্ত সর্বদলীয় বৈঠক ডেকেছিলেন সেখানে উপস্থিত ছিলেন না আপনি তার কারণ আপনার কাছে এতগুলো প্রাণ তার থেকে বড় হচ্ছে নির্বাচন আপনার চাই ক্ষমতা আপনার চাই ক্ষমতা তো এখন জনগণ আপনাকে প্রশ্ন করছে আপনি যে সব প্রশ্ন করেছিলেন তৎকালীন প্রধানমন্ত্রী মনমোহন সিংজিকে আপনি মুখ লুকিয়ে না থেকে সেই প্রশ্নগুলোর উত্তর আপনি দিন তো ভিডিওটি আপনারা শেয়ার করুন এবং প্রত্যেক জনগণের কাছে অনুরোধ ঠিক এই প্রশ্নগুলোই আপনারা আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির কাছ থেকে চান দেখুন কি উত্তর আসে